شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر محترم الحضرات جس رات کی تلاش میں ہم بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس رات کے نام سے قرآن میں ایک سورت نازل کر دی وہ رات بڑی اہمیت والی ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا یقیناً ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا ہے یہ رات اس لیے بہت مبارک ہو گئی اور کہ اس میں قرآن اترا ہے جو ہم سب کے لیے ہدایت ہے ایسا قرآن قرآن اتارنے کا آغاز کیا قرآن اتارا کا مطلب کہ قرآن کا اترنا شروع ہوا آج کے رات سے قرآن اترنا شروع ہوا یہی کہ اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں جو قرآن کیا اس کو فرشتوں کے حوالے کیا بیت المعمور میں آسمان پر اتارا جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اور ایک آیت میں کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن یہ وہ مہینہ ہے رمضان کا مہینہ جس میں قرآن مجید نازل ہوا پھر اللہ تعالیٰ خود آپ سے پوچھے ہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر کیا ہے آپ کو معلوم تو آپ کو معلوم ہے لیلۃ القدر کیا ہے کب سے پڑھتے آتے ہیں جب سے ہوش سنبھالا ہے امام صاحب پڑھتے ہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر اگر ہماری قوم لیلۃ القدر کیا ہے اگر یہ جانتی تو سڑکوں پہ نہ نکلتی ہاں سڑکوں پہ جو نکلتے ہیں اللہ ہے جو ان کو بچاتا ہے کیسے بچ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بچ جاتے ہیں ان کی گاڑیاں ان کی تیزی ہاں پھر پولیس کی لاٹھی اور اتنی ذلت اور اتنی مسرت کا شکار ہوتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر یہ مبارک رات ایسی مبارک رات جس میں اللہ کے بندے مسجدوں میں ہوں اور کوئی آدمی سڑک پر ہو اور سڑک پر غفلت کی زندگی میں ہو انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے تو اللہ تعالیٰ خود سوال کرتے ہیں لیکن کوئی نہیں جانتا اس رات کی عظمت کتنی ہے سوائے اللہ وما ادراک ما لیلۃ القدر پھر اللہ خود اس رات کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں لیلۃ القدر خیر من الف شہر لیلۃ القدر اس کی عبادت ایک ہزار مہینے کا مطلب ہوا 84 ایئرس یعنی 83 ایئرس جیسے کہتے ہیں کہ 4 مہینے 80 پر 3 سال 4 مہینے تو اتنی عمر تو ہماری نہیں ہوتی تو آدمی 60 سال کا ہوتا ہے تو چل چلاؤ کا وقت آ جاتا ہے تو زیادہ جی گیا تو 70 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میری امت کی عمر 60 سے 70 کے بیچ میں تو اسی کی آدمی چل جاتا ہے تو یہاں 80 پر 3 سال 4 مہینے ایک رات آپ جاگتے ہیں تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ جاگنا ویسے نہیں ہے جیسے ہم جاگ رہے ہیں میں بتاؤں انشاء اللہ تو امت محمدیہ پر احسان ہے اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ امت زیادہ جی نہیں سکتی ہے اس کی عمریں لمبی نہیں ہیں پہلے نوح علیہ السلام کی عمر 1000 سال اور پہلے جو لوگ آئے لمبی لمبی عمر لے کے آتے تھے ہماری عمر اتنی لمبی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر ہم کو عطا کرنا ہے ایک رات جاگ لو 83 ایئرس 4 منتھس کے برابر تمہیں ثواب ہو جائے گا ماشاء اللہ اس رات میں ہوتا کیا ہے ہمارے حساب سے ہوتا کچھ اور ہے اللہ تعالیٰ کے حساب سے ہوتا کچھ اور
इस रात में होता क्या है, तनज्जुल मलाइका, तनज्जुल मलाइका, फरिश्ते उतरते हैं, फरिश्ते उतरते हैं। इसमें अरब के हुक्म से फरिश्ते उतरते हैं। कैसे उतरते हैं? ये अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते आते हैं और साथ साथ जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ ये फरिश्ते आते हैं, जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ आते हैं। और अल्लाह ताला जिन जिन बातों का हुक्म देता है वो सारे कामों को फरिश्ते अंजाम देते हैं। ये रात सलामती की रात होती है, माशाअल्लाह। जिस रात में आप जाग रहे हैं वो सलामती की रात होती है। और ये कब तक चलता रहता है? वक्त फजर के तुलू होने तक होता है। तो इस सिलसिले में मुझे कुछ बातें आपसे करनी थी। ये तो थी बात लैलतुल कद्र की। लैलतुल कद्र ये रमज़ान में आती है, सुखमार शवाल में नहीं आती है। क्या क्रम में शवाल में आती है? लैलतुल कद्र शवाल में आती है, लैलतुल कद्र रमज़ान में आती है, सुखमार नहीं, रमज़ान में आती है। सुबह उलमा का इत्तेफाक है कि लैलतुल कद्र की रात रमज़ान में आती है। तो उलमा ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सारी रातें रमज़ान की, चलो सारी रातें रमज़ान की हम जाग नहीं सके, तो कहा कि आखिरी 10 रातों, आखिरी 10 रातों में लैलतुल कद्र को तलाश करें। ठीक है, अगर इतना भी कोई तलाश नहीं कर सका तो कहा कि तहर्रु लैलतुल कद्र फी सब्अल अवाखिर, आखिरी 7 रातों में लैलतुल कद्र को तलाश करें। तो इसका मतलब ये हुआ कि 7 रातें, आखिरी 7 रातें का मतलब ये हुआ कि आप लैलतुल कद्र 23 को भी आ सकती है, 27 को भी आ सकती है, 29 को भी आ सकती है, 30 को भी लैलतुल कद्र आ सकती है, ऐसा भी हो सकता है। अल्लाह ताला ने इस रात को अल्लाह ताला ने मख्फी करके रख दिया, छुपा दिया। अब उसे तलाश करने में न चाहे वो अल्लाह का भय है। थोड़े लोग बोलते हैं उन्होंने ख्वाब देखे करते, उनकी बुजुर्ग ख्वाब देखे करते हैं लैलतुल कद्र कल होगी करते। अब जो लोग वो ख्वाब को यकीन करें बाकी रातों में क्या नहीं करेंगे, अब जाग को भी फायदा नहीं, हमारे हजरत ख्वाब देख डाले लैलतुल कद्र चले। तो ऐसे ख्वाबों के धोखे में क्या नहीं करना, नहीं जाना। अगर कोई बाकी ऐसा ख्वाब देखा है तो भी क्या नहीं करना, हो नहीं बोलना। ठीक है, लैलतुल कद्र उसकी निशानियाँ बताया कि उस दिन सूरज धीमा तुलू होगा, उसकी रोशनी धीमी होगी, हल्की सी बारिश होगी, ये सारी अलामतों से हमको लेना नहीं। हमको इतना बताया कि लैलतुल कद्र रमज़ान के आखिरी 7 रातों में कम से कम तलाश, इबादत करना हमारा काम। अल्लाह ताला ने उसको मख्फी रख दिया है। इसीलिए बाज़ सलफ कहते हैं लैलतुल कद्र की इतनी अजमत है, इतनी बरतरी है, अगर अल्लाह कहता कि सारे साल तलाश करो तो मैं सारे साल तलाश करता। ये 7 दिन जानना होना मुश्किल है, उन्होंने क्या बोलते हैं, सारी साल में भी अगर कहता कि लैलतुल कद्र है तो मैं सारा साल उसे तलाश करता। तो लैलतुल कद्र कब है इसका किसी को नहीं पता। अब मुझे फजर में मालूम हुआ तो दर्स में दे रहा था तो एक हमारे मुसल्ली साहब ने आकर कहा कि शेर आज की रात खास करके फुला फुला मस्जिद में लाइट ऑफ कर जाती है, 1 घंटा दुआ करके सो भी मिली। सही क्या हाँ ऐसा होता है, जब 2-3 मस्जिदें बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं वैसा लाइट ऑफ कर जाती सो बिल्कुल इज्तिमाई दुआ कर, ये सब शरीयत में नहीं। आप ऐसा समझते हैं कि आज ही की रात लैलतुल कद्र, जिस तरह आज आपका अहतमाम है, हर दिन इतनी तादाद नहीं थी, आज नंबर थोड़ा बढ़े हैं, तो मतलब क्या है, हमें भी उसी में, हमें लोग अभी उसी में हैं कि आज रात ही लैलतुल कद्र। इस वास्ते ना ज़्यादा अगर नब्बे कपड़े कपड़े पहन को जरा सजन को आए तो ऐसा सब नहीं होना, ऐसा सब नहीं होना। मेरे नबी कह रहे हैं कि तहर्रु लैलतुल कद्र फी सब्अल अवाखिर, तुम लैलतुल कद्र को आखिरी 7 रातों में तलाश करो। आप कह रहे हैं कि नहीं मैं 27 में तलाश करूँ, उस दिन में 90 कपड़े पहन को जाता, उस दिन में नहा धो को 90 कपड़े पहन को मिल जाता, तो फिर उसके ऊपर हम बोलते हैं अल्लाह हमारे ऊपर रहम फरमा, कैसा रहम फरमाएगा।
भाई अल्लाह का नबी जो कह रहा है उसे आप मानने को तैयार नहीं हैं, अल्लाह के और आप खुद डिसाइड करते रहे कि तुम डिसाइड चले तो खतर है। हालांकि हाफिज़ इब्न हजर रहिमहुल्लाह उन्होंने लिखा कि लैलतुल कद्र कब है, 40 अखबार उलमा ने बताया रमज़ान में लैलतुल कद्र कब है, 40 अखबार। तो अल्लाह के वास्ते अपने से तय करना छोड़ दें, अपने से फैसला लेना छोड़ दें कि 27 ही लैलतुल कद्र है। अल्लाह ताला अल्लाह का नबी कह रहा है कि नहीं, आखिरी ताखरातों में या आखिरी 10 ताखरातों आखिरी 10 रातों में या 7 रातों में लैलतुल कद्र को तलाश करें। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीसें आई हैं उसको देखने से पता चलता है कि लैलतुल कद्र हर साल बदलते रहती है। किसी साल 21वीं ताखरात को आती है, किसी साल किसी 25वीं, किसी साल 27वीं। इसीलिए बास किसी सहाबी ने कसम खाकर कहा कि लैलतुल कद्र 27 नाइट को है। एक सहाबी ने ऐसा भी बोला, बहुत सारे लोगों ने कहा कि लैलतुल कद्र 27 नाइट को है, लेकिन कोई भी नहीं बोल सकता कि 27 ही को है, बकिया दिनों में तहदीद नहीं कर सकते। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25वीं ताखरात को आधी रात तक सहाबा के साथ जागते रहे और बारिश में उस दिन सजदा किया, उस दिन वहाँ लैलतुल कद्र 25वीं ताखरात। तो मेरा आपसे यही बात कहनी थी कि इस मामले में हम लोग थोड़ा एहतियात बरतें, खुद से फैसला लेना छोड़ दें, और हम लोग जो खास खास मौके पे बना लेते हैं कि यही लैलतुल कद्र। अब जितने लोग आज का एहतमाम के साथ आए हैं, इसी एहतमाम के साथ आए हैं कि आज ही लैलतुल कद्र, तो ये एहतमाम गलत है। अल्लाह ताला ने लैलतुल कद्र को मख्फी रखा, छुपा कर रखा, ताकि आप रातों को जागें, अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करें, अल्लाह के बारगाह में गिड़गिड़ाएँ, मुनाजात करें, कई रातों का ख्वाब अल्लाह ताला आपको दे। अगर अल्लाह ताला बता देते हैं कि 27 ही को लैलतुल कद्र है तो बाकी रातों में कोई नहीं जागता, जैसे हम नहीं जागते। पिछले रातों में हमारे साथ कितने लोग थे, इसमें से आधे लोग होंगे। आज आधे जो बड़े हैं वो इसलिए बड़े हैं कि ये फैसला लेकर आए हैं कि तुम लोग बेकार जंगले में उठे सो, आज लैलतुल कद्र, आज हमें आएंगे बहुत ऐसा फैसला, ऐसा फैसला सुनाते हैं। मैं अल्लाह के नबी की मानूँ या तुम्हारी मानूँ, मेरा नबी कह रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आखिरी 7 रातों में लैलतुल कद्र को तलाश करो, आप कह रहे हैं कि नहीं 27 नाइट लैलतुल कद्र, इसलिए कह रोड़ा को परखते हैं। हाँ, ये तो जुल्म हो गया, ये तो शरीयत के साथ जुल्म हो गया, तो ये तो हम जालिम हैं। तो इस तरह की दीन में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। हाँ, अगर कोई शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इतना ही सुन ये खास नाइट को लैलतुल कद्र होती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्मुल मोमिनीन आयशा ने पूछ ली, अय अल्लाह के नबी मैं लैलतुल कद्र को पालूँ तो क्या करूँ। तो अल्लाह के नबी बोलते मेरी बीवी, मेरी चहेती बीवी उम्मुल मोमिनीन आयशा, इतना तुझे तकलीफ उठाने की क्या ज़रूरत है, लैलतुल कद्र तो 27 को है। अल्लाह के नबी किससे बोलते, उम्मुल मोमिनीन आयशा को बोल देते और कहते हैं कि उस दिन तो ये दुआ पढ़ लेना, अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवुन तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ू अन्नी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्मुल मोमिनीन आयशा कह रहे मैं लैलतुल कद्र को पालूँ, पाता कौन है जो तलाशता है। तलाशने का मतलब है कि तुम्हारे सामने कई ऑप्शन हैं, कई नाइट हों, यहाँ आप पाते नहीं हैं, आप खुद डिसाइड करते हैं क्या 27 की आज चले लैलतुल कद्र। देखा आपने कितनी गलत चीज़ है, कितनी गलत चीज़ है, इसका एहतमाम करें और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसी बातें हैं उस पर अमल करने की आप कोशिश करें। तो लैलतुल कद्र कोई भी रात हो सकती है, हमारा काम है नेक नियति के साथ इबादत में लगना और अल्लाह तबारक तआला की खुशनुदी हासिल करना, यही हम लोग चाहते हैं। लेकिन इंसान के अंदर एक चीज़ होती है जिसे गफलत कहते हैं, क्या कहते हैं, गफलत बोले तो इग्नोरेंस, क्या हो इग्नोरेंस बोला गफलत, गफलत से गफलत क्या चीज़ होती है, अल्लाह ताला ने कहा कि गफलत जैसे कुरान में कहा
وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. आदमी गफलत में कब आता है, अल्लाह ने जो उसे सोर्सेस दिए हैं उसे अगर यूज नहीं करता तो गफलत में आ जाता है. क्या क्या सोर्सेस हैं? देखने को आंखें दी, सुनने के लिए कान दिए, अच्छी बातें सुन को अमल करो, दिल दिया समझने के लिए. अल्लाह ताला कहते हैं وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. हमने जहन्नम के लिए बहुत सारे लोगों को पैदा किया है, उसमें से जिन भी हैं इंसान भी हैं जो जहन्नम में जाएंगे. क्यों जाएंगे? لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. उनके दिल हैं लेकिन वो समझते हैं, दिला नहीं लेकिन वो दिल से वो क्या नहीं उठाते हैं, पर हजार बोलते लोग आलिमा बोल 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 बोल, ये मेंबर ही चालीम हो गया, ये मेंबर से ये मेंबर कल क़यामत के दिन गवाही देंगे, या अल्लाह कैसे कैसे आलिमा आपको बोल को जाते थे, ये कौम समझती थी, ये लोग आज डिसाइड कर लेते, ये लोग आज जन्नत जहन्नम सही गलत सब ये लोग डिसाइड कर लेते. लहुम क़ुलूब ला यफ़क़हून, इनके सीनों में दिल थे लेकिन समझते नहीं थे. वलहुम अयुन ला युबसिरून बिहा, इनकी आंखें थे लेकिन देखते नहीं थे. तुम्हें देखते हैं, हमारे सबकी आंखें हैं लेकिन जो देखना है वो नहीं देखते. वलहुम अयुन ला युबसिरून बिहा वलहुम आदान ला यस्मऊन बिहा, उनके आंख हैं लेकिन सुनते नहीं, उनके कान हैं लेकिन उन कानों से वो क्या नहीं करते हैं, सुनते नहीं. तुम्हें हजार बोलो, हमारा मैच है, हमारे रस्मा, हमारे ये सारी चीज़ें, ये कितने लोग बोलते हैं वो रस्मा करो ना खुबा, क्या रस्मा हो, हमला आया तो करते ना हो फ्रूटा मीठा लग जाओ, क्या हो सतवा, हाँ कितने नमाज सुनते हैं, ये सब हराम, ये सब नहीं करना, हमारी शरीयत में नहीं, कौन तुम्हें मानता, तुम्हें बोलो भाई हमें करने का हम कर लेते. उलाइका कल अनआम, शरीयत में अल्लाह ताला क्या कहते हैं, कुरान की आयत कहती है तीन चीज़ों से लोग फायदा नहीं उठाते, दिल से समझते नहीं, आंखों से देखते नहीं, कानों से सुनते नहीं. उलाइका कल अनआम, ये लोग जानवरों की तरह, सुभान, देखा सुना मेरे भाई मेरी बहनें आप सुन रही हैं, उलाइका कल अनआम, ये लोग जानवरों की तरह, बल हुम अवल, जानवर तो मेरा रत्ती समझता, सामने गड़ा है तो पीछे हटता, ये लोग जानवर से भी ना होते. उलाइका कल अनआम बल हुम अवल, उलाइका हुमुल गाफिलून, ये लोग गफलत में, हमारी ये गफलत है, बेहसी है, हमारा हमको पता ही नहीं शरीयत क्या है, शरीयत का इल्म क्या है, क्या कि जुम्मा आया तो भी आखिर में, अच्छा आइडिया रहता हूँ मौलवी साहब कितनी देर बयान करते हैं, हमें गए तो आखिर में कितनी देर के बाद इकामत हो जाएंगी, मौलवी साहब कब उतर जाएंगे, वो आइडिया रख लेंगे तो आप खड़े रहते, हमें देखना है ऐसे, अच्छा सब भी आ गए कि ख़त्म कर दो. उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, ये लोग उससे ना बदतर है, इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में और एक आयत में कहा इक़्तरब लिन्नास हिसाबुहुम, लोगों का हिसाब किताब लेने का वक्त करीब आ चुका है. वहुम फी गफलतिन मुरिदून, और वो लोग गफलत में है, ऐसा ऐसी गफलत जो एराज तक उनको ले जाए, हालांकि हमारा हिसाब किताब लेने का वक्त करीब आ चुका है. अच्छा इंसान गफलत में जाता क्यों है, क्यों इंसान गफलत में होता है? अल्लाह ने कहा يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِّنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, ये लोग दुनिया की ज़ाहिरी ज़िंदगी को देखते हैं. ये लोग क्या देखते हैं? दुनिया में जो ज़ाहिरी ज़िंदगी है इसे देखते हैं. وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ, और आखिरत से लोग गाफिल,
आखिरत की ज़िंदगी, आखिरत में तुमको क्या क्या मिलेगा, आखिरत की क्या क्या नेमतें अल्लाह ताला ने आपके लिए छुपा कर रखी हैं, उससे वो गाफिल हैं। हमारी सारी तगदो कोशिश सब ज़ाहिरी ज़िंदगी पर, ये कमाना वो कमाना, ऐसा जीना वैसा जीना, आदमी ज़ाहिरी ज़िंदगी पर देखता है। तो ठीक है, थोड़ा मुझे इस बात का जवाब दें, ये गफलत कब तक चलेगी? मेरी जिंदगी मेरा एज 52-53, हाँ, या किसी का 70-60-40-30, ऐसा कब तक जाने को रहा, कहाँ तक जाना है ऐसा? कब तो भी हमें होश में आए, कब तो भी अल्लाह ताला के करीब होने की कोशिश करेंगे। हर चीज़ अल्लाह को देते हैं, नाप तोल कर देते हैं अल्लाह को, लेकिन अल्लाह से बेहिसाब लेना चाहते हैं। लेने के टाइम को अल्लाह हमें बेहिसाब उठा कर डाला ना झोली, लेकिन अल्लाह को देने के टाइम को हमें मिनटा गिन गिन को, नमाज 2 मिनट ज़्यादा होगी तो सूरत आ देगा, ऐसा देते। लेकिन ऐसा कब तक चलेगा, ऐसा कब तक चलेगा? तो अल्लाह ताला कहते हैं, لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد। एक दिन ऐसा आएगा कि अल्लाह ताला कहेंगे, لقد كنت في غفلة, अजी तुम्हें गफलत में थे नहीं दुनिया में, فكشفنا عنك غطاءك, हमने तुम्हारी आंखों से पर्दा हटा दिया। एक दिन आएगा आदमी देखेगा आंखों से पर्दा हट गया है, उधर जहन्नम है, तुकार जहन्नम, जहन्नम को फरिश्ते खींच खींच के ला रहे, जहन्नम आवाज कर रही है, ज़फीर व शहीद, जहन्नम चीख चीख कर कह रही है, हल मिन मज़ीद, कहाँ है मेरे अंदर आने वाले, कितने लोग, जहन्नम चीख रही है। जहन्नम को आदमी देखेगा, अरे उसकी आग, उसके अंगारे, और कहा कि ये ऐसी जहन्नम है जहाँ हमेशा ठिकाना है। अब उसके आंखों से पर्दा हट गया, दुनिया में जो पर्दा था वो पर्दा हट गया। तो अल्लाह ताला कहते हैं, फकशफना अनका विफाक फबसरुकल यौम हदीद, आज तेरी निगाह तेज है, आज तू देख, अल्लाह का दरबार है, एक तरफ मीज़ान तराजू है, एक तरफ नामे अमाल तोले जा रहे हैं, और एक तरफ फरिश्ते और सारे गवाह ठहरे हैं, और दुनिया पर, दुनिया में जिस जिस पर हमने जुल्म किया है वो सारे लोग वहाँ मौजूद हैं, किसी ने किसी की जान ली है, किसी का किसी को कत्ल किया है, तो वो अपना सर हाथ में लेकर आएगा, खून जा रहा होगा, और अल्लाह के सामने कहेगा, या सलहारा, या मेरे रब, इसको पूछिए इसने मुझे क्यों कत्ल किया, इसको मुझे इसने मुझे क्यों कत्ल किया, किसी का मान आपने लिया है। अच्छी तरह सुन लीजिए मेरे भाइयों और बहनों, अच्छी तरह सुन लीजिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़ियामत के दिन मैं लोगों को देखूंगा कि किसी के गर्दन पर ऊँट होगा, किसी की गर्दन पर गाय होगी, किसी की गर्दन पर बकरी होगी, और वो मिन मिना रहे होंगे और मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। यानी दुनिया में जो जो करे थे, किसी का ऊँट चुरा लिया था, ऊँट गर्दन पर लेकर आएगा, किसी की बकरी चुरा ली थी, बकरी गर्दन पर लेकर आएगा, किसी की गाय चुरा ली थी, गाय गर्दन पर लेकर आएगा, इसी तरह किसी की जमीन हथियारी, हाँ, जैसे नोआ डॉक्यूमेंट बदलते नहीं, डॉक्यूमेंट बदलते, तुम्हारी जमीन यहाँ तक नहीं, तुम्हारी जमीन यहाँ तक, ये जमीन नहीं, तो क्या होगा, 7 दुगनी जमीन बनाकर उसकी गर्दन पर लादा जाए। एक बारिश जमीन अगर हमने किसी की ले ली, हाँ, एक ईंच जमीन किसी की ले ली, तो अल्लाह उसे कितना बनाएंगे, 7 जमीनें बनाकर उसकी गर्दन पर ला रहे। तो अल्लाह के पास हर चीज का हिसाब है। दुनिया में किसी पर जुल्म कर रहे हैं तो 1000 बार सोच लें कि कल अल्लाह हशर में मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। तो अल्लाह तबारक तआला कहते हैं, उस वक्त ये आदमी कहेगा जो दुनिया में गफलत में था, या वैलना कद कुन्ना फी गफलतिन मिन हादा बल कुन्ना ज़ालिमीन, हाय अफसोस, हम लोग दुनिया में गफलत में थे लेकिन हकीकत में हम ज़ालिम थे, हम ज़ालिम थे,
इसीलिए मैं नौजवानों से, बच्चों से कहता हूँ, माँ और बहनों से कहता हूँ, गफलत की ज़िंदगी से निकलें। हम जो ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, ये एक मुसलमान की ज़िंदगी नहीं, ये काफिर ऐसा जी सकता है, बग़ैर फजर की नमाज़ पढ़े, हाँ 8 बजे 9 बजे 10 बजे कॉलेज को जाना है तब जागेगा, दुकान खोलना है 10 बजे तब नींद से जागेगा, लेकिन एक मुसलमान की ज़िंदगी सुबह सहर से होती है, सुबह सहर से वो तहज्जुद के वक्त वो अपने नींद से उठता है, और तिजारत भी फजर के बाद करता है कि फजर के बाद की तिजारत में अल्लाह ने बरकत दी है, फी बुकुहा, सुबह के वक्त जो भी बिजनेस होता है उसमें अल्लाह ताला की बरकत होती है। तो आप देखेंगे, मुझे तो कभी शर्म आती है कि गैर कौम के बच्चे सुबह सुबह कोई दूध का व्यापारी करता है, कोई पेपर बांटता है, हाँ हमारी कौम में सिवाय चंद के, हाँ अक्सर ऐसे हैं जो उससे नाबलग हैं और इसका एहसास भी उन लोगों को नहीं है, तो वो आदमी तब कहेगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने आपको एक बात का हुक्म दिया, अल्लाह ताला कहते हैं وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا। कहा कि देखो ऐसा करो, ऐसे लोगों के साथ मत बैठो जिसके दिल पर हमने ताला लगा दिया। ज़रा दोस्त रहो उनके साथ, कब बैठे तो भी दीन का बात ही करेंगे, बिजनेस के बात है, या इतना इन्वेस्टमेंट करा, मांगता लूट गया, उन्हें कर्ज में फंस गया, इसे बात आज करते रहे, तो अल्लाह क्या हुक्म देता है, उनके साथ क्या नहीं करो, बैठो नहीं, ऐसे दुनियादार लोगों के साथ क्या नहीं करो, बैठो नहीं, जो आखिरत की बातें करते हैं, आपको अल्लाह से करीब करना चाहते हैं, अल्लाह वाले हैं, उनके साथ बैठो, अल्लाह वालों के साथ बैठोगे तो अल्लाह याद आएगा। इसीलिए कहा कि अस्हाबे कहफ का जो कुत्ता था वो अस्हाबे कहफ के लोगों के साथ निकला, तो कुरान में अल्लाह ने उन लोगों के साथ उसे भी क्या कर दिया, जोड़ दिया। हालांकि कुत्ता जिसे ऐन है तो उसका कोई ख़ास बात नहीं है, लेकिन अल्लाह तबारक तआला बास मामला में इखलास को देखते हैं, आदमी किस इखलास से काम करता है, तो अल्लाह तबारक तआला ने इसमें एक बात कही, इन्नल लदीना ला यरजून लिकाअन, आप ऐसे लोगों के साथ दोस्ती न करें जिनको अल्लाह से मुलाकात पर यकीन नहीं, आखिरत की बातें नहीं करते हैं, एकदम बददीन किस्म के लोग हैं, वरदू बिल हयाती दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी से वो राजी हैं, बोलते हैं कि क्या भी शौक दुनिया में अच्छा कमाना, अच्छा जी को मर जाना, आखिर वो आज तक को देखें, वरदू बिल हयाती दुनिया वत्मअन्नु बिहा वल्लज़ीन हुम अन आयातिना ग़ाफ़िलून, ये वो लोग हैं जो हमारी आयत से ग़ाफ़िल हैं। उसके बाद आदमी जब हद से ज़्यादा अल्लाह ताला से दूर होते जाता है तो नतीजा क्या होता है, आदमी दूर होते जाता है। अब हमें दर्श में बैठे हैं, तुम्हें आपको करीब बैठते हैं, ज़रा दूर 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 अंदर आने के बाद ज़रा अच्छा बाहर बैठने सुनेंगे, बाहर बैठो, ज़रा दूर होते क्या होता, अभी दूर होते जाते और दूर होते जाते, तो दीन आप जितना करीब बैठेंगे उतना आप महफूज रहेंगे, जितना दूर होते जाएंगे उतना दूर होते जाएंगे। तो अल्लाह ताला कहते हैं उलाइक अल्लज़ीना तबअ अल्लाहु अला कुलूबिहिम, इसका नतीजा ये होगा कि अल्लाह उनके दिलों पर मोहर लगा देगा, सील लगा देगा, अल्लाह से गाफिल हो जाएंगे तो अल्लाह दिलों पर क्या कर देगा, मोहर लगा देगा, वसमईहिम उनके कानों पर अल्लाह सील लगा देगा, उनकी आँखों पर सील लगा देगा, वो उलाइका हुमुल गाफिलून, और वो गफलत वाले लोग हो जाएंगे। तो दोस्तों अज़ीज़ों, माँ और बहनों, सबसे मैं यही कहता हूँ, इस गफलत को छोड़ें, हकीकी ज़िंदगी में आएँ, अल्लाह के साथ अपना वक्त बिताएँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत रखें। तो कहते हैं لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى لَيْسَ بِغَافِلٍ عَنْ خَلْقِهِ, क्या अल्लाह ताला हमसे गाफिल है क्या, हमें क्या करें तुम्हें अल्लाह को मालूम नहीं होता क्या, ऐसी बात नहीं, अल्लाह ताला कहते हैं
وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ, سات آسمان زمین, اتنی ساری چیزیں ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ, ہم لوگوں سے غافل نہیں, آپ لوگ کیا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ, تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے دیکھتا ہے, اللہ تعالیٰ غافل نہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جن جن لوگوں نے بھی اللہ تعالیٰ سے غفلت برتی, اللہ تعالیٰ نے ان سے انتقام لیا, جیسے اللہ نے کہا فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم, فرعون اور اس کی قوم کو ہم نے دریا میں ڈبو دیا, اس لیے کہ وہ غافل تھا. بأنهم كذبوا بآياتنا, اس لیے کہ انہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا, اور ہم نے اس کو سمندر میں ڈبو دیا, جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت ساری جگہوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا. ٹھیک ہے, کچھ باتیں ہم لوگ یہاں سن لیتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے دروازے کھول دے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی چیز کا حکم دے, اس اللہ تعالیٰ اس بات کی ہدایت دے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب حاصل کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت مجھے اور آپ کو مل جائے. تو اس سلسلے میں کچھ اہم باتیں مجھے آپ کے سامنے کہنی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیوں آدمی غافل ہوتا ہے, آدمی کے اندر غفلت کیسے پیدا ہوتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ من اسباب ما اسباب الغفلہ حتی اجتنبہ المؤمن, کیوں انسان غافل ہوتا ہے, کون سے ایسے اسباب ہیں جس کی وجہ سے وہ غفلت کی زندگی سے بچ سکتا ہے, تو کہا کہ آدمی کبھی کبھار موت کو یاد کرتے رہنا چاہیے, موت کو یاد کرتے رہنا چاہیے, اور کبھی قبرستان بھی جاتے رہنا چاہیے. کچھ لوگ ہیں جب بھی میت آتی ہے تو قبرستان تک جاتے ہیں, کچھ لوگ یہیں سے کیا ہوتے ہیں انہوں قبرستان گئے تو نہیں یاد آتا, تو آدمی قبرستان جاتا نہیں ہے. تو اسی لیے کہا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا الہاکم التکاثر, مال کی زیادہ کمانے کے حرص نے تم کو غفلت میں ڈال دیا, کب تک غفلت میں رہو گے, حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم قبروں میں جاؤ گے. تو قبر زرتم المقابر, آدمی کبھی قبرستان جاتا ہے یا قبرستان کے ماحول کو بھی دیکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے یاد آتا ہے, جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو کیا کرنا ہے, موت کا مزہ چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, تمہارا جو اجر ہے وہ پورے کا پورا قیامت کے دن ملے گا. بہت سارے لوگ بولتے ہیں میں اتنے نہیں کیا کرتا پھر بھی میں پریشان کیوں ہوں, میرا بزنس کیوں نہیں چلتا, مجھے بیماری کیوں آتی, بولا کہ نہیں, آپ کی نیکیوں کا پورا بدلہ دنیا میں نہیں ملے گا, آپ کی نیکیوں کا پورا بدلہ آخرت میں ملے گا. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ, جو دوزخ سے ہٹا لیا جائے, بچا لیا جائے, جنت میں داخل کر دیا جائے, یہی سب سے بڑی کامیابی. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثروا ذکر ہادم اللذات, لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کو یاد کرو. وہ کون سی چیز ہیں لذتوں کو ختم کرنے والی چیز کون سی ہیں, موت. کبھی کبھار موت کو کیا کرنا, یاد کرتے رہنا, دیکھو ہمارے انہوں چلے گئے انہوں چلے گئے میں بھی کیا ہوں گا, چلے جاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ اگر کسی کو یہ ڈر دے دیتا ہے تو بہت بڑی چیز, اسی کے لیے ہم تیاری کرتے ہیں. لیکن انسان یہ سوچے سب جاتے رہیں گے میں لے لے جا جا کو دفناتا رہوں گا میں جاؤں گا نہیں, تو یہ اس کا دھوکہ ہے. ہاں, موت سے کس کو رستگاری ہے, موت سے کس کو رستگاری ہے, آج وہ تو کل ہماری باری ہے. آدمی کو سمجھنا چاہیے موت سے کس کو رستگاری ہے, آج وہ تو کل
हमारी बारी। ऐसा तो नहीं होगा कि आप हमेशा लोग मैं जनाजा पढ़ाते रहूँगा, ऐसा होगा क्या? एक दिन मेरा जनाजा पढ़ाएगा, तुम्हें पढ़ाए सो बस शेर, अब तुम्हें अंदर सो जाओ हमें पढ़ा। तो मैं मेरे बच्चों से कहता हूँ आप मस्जिद को आए पाबंदी के साथ आए। अभी रमज़ान ख़त्म होगा, रमज़ान के ख़त्म होने के साथ साथ कहीं ऐसा ना हो कि मैं ढूंढते रह जाऊँ, अरे उन्हों कहाँ गए, उन्हों कहाँ, अरे मेरे बाबू नमाज पढ़ते थे उन्हों कहाँ गए। अगर ऐसा गफलत करते रहे नहीं आए तो लाए जाओ, मस्जिद से काम जाते हमें नहीं आएंगे। एक दिन ला को क्या रख देंगे हम, बाला को बाहर रख देंगे, तब आपको पहली सब में खड़ना चाहे तो खड़ने नहीं हुआ, ला को सीधा मार रख देंगे, तो एक दिन आएगा। इसीलिए कहा अर्थ्य वो दिख रहा है लज्जतों को ख़त्म करने वाली चीज़ मौत को याद करो। मौत एक हकीकत है लेकिन दिल जिंदा होना चाहिए। मुझे डर है कि दिल जिंदा तू ना मर जाए। दिल अगर मर जाता है, जिंदगानी इबारत है तेरे जीने से। जिंदगी असल क्या है? दिल जब तक जिंदा हो। अगर दिल मर जाता है तो आप मुर्दे हैं, दिल अगर मर जाता है तो आप मुर्दे हैं। तो यही बात हदीफ में बताई गई, ज़ूरू अल कुबूर, कब्रों की जियारत करो, फ़इन्नहा तुज़क्किरुकुमुल आखिरा, इसलिए कि कब्र तुम्हें आखिरत याद दिलाते हैं। कब्रों की जियारत करो का मतलब वहाँ जाओ नहीं, फूल आने को जाओ, हाँ जुमेरात को जाओ, वैसा कभी मैं बोलता हूँ। ज़ूरु अल कुबूर के माने जब भी मैयत आए साथ जाओ, शरी जियारत करो, कब्रस्तान में जाओ, कब्रस्तान में जाके दुआ करो, अस्सलामु अलैकुम या अहल कुबूर अंतुम सलफना व नहनु बिल अथर, ऐ कब्र वालों तुम पर सलामती हो, तुम पहले चले गए हम पीछे आ रहे हैं, और वहाँ जाकर बत्ती लगाना, वहाँ जाकर फूल बरसाना, ये सब हमारी हमारी शरीयत में, ये सब जीने के तरीके हैं, जीने के तरीके हैं। हिस्सा मानो एक साहब मर जाते हैं, मरते ही उनकी ज्यारत आती, अब पूरा ज्यारत में जाकर वो हो गए एक दस दिन तक, और एक साहब मर जाते फिर उनकी ज्यारत, उनकी ज्यारत हुई तक इनका जब बीसवां आ जाता, बीसवां क्या क्या, फिर और एक हुए तक इनका चालीसवां आ जाता, ऐसा चल ले एक और नहीं चरखा चला ले एक और जाता, ऐसा ये जिंदगी के ये हैं, हमारे पास नहीं है। नबी ने ऐसे सारे तरीके नहीं सिखाए हैं। मरने वाले के लिए आप क्या कर सकते हैं? दुआए मगफिरत कर सकते हैं, दुआए मगफिरत कर सकते हैं, ताकि ये देखिए इसमें हदीस में बताया गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दूसरी चीज़, पहली चीज़ क्या बोला मैंने, दिल से गफलत को ख़त्म करने के लिए क्या करना, मौत को याद करना। दिल से गफलत को ख़त्म करने क्या करना, मौत को याद करना। मौत, मौत जिससे किसी की रुस्तगारी नहीं, किसी की रुस्तगारी नहीं है। तो कभी आप सोचिए आपके ऊपर कितने लोग डिपेंड हैं। एक आदमी होता है उसके फैमिली कितने मेंबर्स डिपेंड हैं, अगर वो मर जाए तो कितना सिस्टम उसका अपसेट हो जाएगा। लेकिन अगर हमें अच्छे रहे अल्लाह वो सिस्टम को क्या करेगा, सही कर देगा। बच्चों के लिए, बीवी के लिए, अल्लाह पाक ही रास्ता है, अल्लाह का नेक बंदा। हाँ, तो यहाँ ये बताते हैं दूसरी चीज़ नंबर टू, अल इंक़िता अन बुयूतिल्लाह, अल्लाह के घरों से अपने आप को जोड़े तब भी गफलत दूर हो जाती है। अल्लाह के घर से अपने आप को जोड़ के रखना और जमात के साथ नमाज पढ़ना, दिल गफलत से दूर हो जाता है। वक़िरात अल-क़ुरान, क़ुरान की तिलावत करें तो भी आप गाफिल नहीं रहते। यह कितने काम हैं, अल्लाह के घर से अपने आप, ये अल्लाह का घर क्या है, ये पावर स्टेशन है हमारे गले में, हो ईवी का पावर स्टेशन रहता है, यहाँ से हमारा ईमान पास होता है। अगर हमें पावर स्टेशन में नहीं आए अपना पावर कहाँ से रहना, कैसा तुम्हारे इसमें पावर रहेगा। हाँ, तो आदमी ईमान अल्लाह ताला अपने घर से अपने आप को जोड़े रखे। अल्लाह ताला ने यही बात कही, रिजाला तुल्हीहिम तिजारतुन वला रे, रिजाल लोग ऐसे हैं कि तिजारत उनको अल्लाह की याद से गाफिल नहीं करती। वो इकाम सरा, दूसरी चीज़ें बात हमने बताई। हदीस में आता है, मन क़रा अशर आयातिन फी लैला लम युक्तब मिनल गाफिलीन, मिनिमम डेली कुरान से कितनी आयतें पढ़ना,
10 आयत। दैवीय कुरान से कितने आयतें पढ़ना मिनिमम? तो हमारे जितने बच्चे हैं, मैं कहता हूँ जिंदगी में कितने ऐसे दिन गए कि आपने हर दिन कुरान खोल के देखे? हमारे तो कितने ऐसे भी लोग होंगे जो रमजान में अब तक कुरान खोले नहीं, मोबाइल में वो ऐप आ गया तो ऐसा ऐसा आप ही कर रहे, मोबाइल में रहता कुरान का ऐप, लेकिन उसमें आ गया तो क्या करते, ऐसा सेट कर रहे। सुभान अल्लाह, रमजान का महीना, कुरान का महीना, कितने लोग हैं जो कुरान भी अब तक भी नहीं पढ़े? ये लोग काफ़ी हैं। कहा कि मिनिमम आयतें पढ़ें और तो ताकि अल्लाह तबारक ताला उन पर रहम करे और उन चीज़ों से अल्लाह तबारक ताला उनको बचाए रखे। इसीलिए आदमी को इस बात का एहसास होना चाहिए कि आखिरत की तैयारी वो कर ले और अल्लाह कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़े बताए हैं, जैसे अल्लाह ताला ने कहा वमन अरादल आखिरा वसअ लहा सअयहा वहुवा मुमिन, जो आखिरत के लिए कोशिश करता है अल्लाह ताला ने उसे साथ देते हैं, उसके लिए रास्ते खोलते जाते हैं। वमन कान यरीदुल हयातद्दुनिया वज़ीनतहा मुवफ्फी इलैहिम अमालहुम फीहा वहुम फीहा ला युबख़सून, लेकिन कोई दुनिया के लिए अमल करता है तो दुनिया भी उसके लिए आसान हो जाती है। दुनिया सबको मिल जाती है लेकिन आखिरत मिलना ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आखिरत में मुझे और आपको जन्नतुल फिरदौस में जमा फरमाए। और हदीस शरीफ में आता है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि दुनिया किसको नहीं चाहिए, मुझे भी चाहिए, आपको भी चाहिए। दुनिया में ज़िंदा रहने के लिए आपको पैसा चाहिए, दौलत चाहिए, सब कुछ चाहिए, लेकिन इन दुनिया हुलवतुन खबिरा, दुनिया बड़ी मीठी होती, व इन अल्लाह ताला मुस्तखलिफुकुम फीहा, इस दुनिया में अल्लाह ताला तुमको ताकत देगा, सल्तनत देगा, कुव्वत देगा, हैसियत देगा। फयंदुर कैफ तअमलून, अल्लाह ताला देखना चाहता है कि तुम कैसे इस दुनिया में रहते हो, तुम्हारा जो शेर है अल्लाह दे दे। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा फत्तकुद दुनिया, लोगों देखो दुनिया से क्या करो, डरो। दुनिया से डरो क्या मतलब, ज़्यादा दुनिया में मगन हो जाओ नहीं। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में कहा वत्तकुन निसा, औरतों से डरो, कहा दुनिया के बराबर औरतों, दुनिया से डरो और किससे डरो, औरतों से डरो। औरतों का फितना ऐसा है कि आदमी कितना भी औरत को ये करे, किसी भी थोड़ा हो गया तो क्या बोलेंगे, मैं तुम्हारे साथ आए जब से क्या भी खुशी देखी नहीं, नहीं क्या भी करो तुम्हें किसी भी क्या की तरह शहर में मिलेंगे क्या की हुआ तो क्या बोलेंगे, फौरन खुशी क्या है मैं देखी सी तुम्हारे साथ। तो ऐसा दीनदार औरत नहीं बोल सकती है, जिसको दीन का इल्म नहीं है वो तो बोल सकती, लेकिन जो दीनदार औरत है वो ऐसा जवाब नहीं देगी, वो शोहर के साथ रहे दुख में, सुख में, तंदुरुस्ती में, खुशहाली में, वो शोहर के साथ रहेगी। जो कुछ अल्लाह देता है उसमें क्या करेंगे, वो गुजारा कर लेंगे। दीनदार औरत वो होती, इसीलिए अल्लाह ताला ने बार बार औरतों की तारीफ़ की इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात वल क़ानितीन वल क़ानितात, तो ये औरतें अंबिया की माँ हैं, औलिया की माँ हैं, सुलहा की माँ हैं। तो औरतों को दीनदार बनाना भी तुम्हारा हिस्सा है, तुम्हारी जिम्मेदारी है। औरत दीनदार बनती है आपसे बनती है, आप उसे अल्लाह ताला का डर, खौफ, तक्वा, इलाहियत, आखिरत के सामने जवाबदेही उनको सिखाएं तो औरत दीनदार बन जाएगी। इसीलिए कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी बातें हमारे सामने बयान की हैं, लेकिन ये हमारा जो वक्त है ये दुआ का वक्त है, तो मैं चाहता हूँ कि आप और हम ज़्यादा वक्त हम दुआ में खर्च करें ताकि अल्लाह तबारक व तआला इस मुबारक रात में हमारी बख्शिश कर दें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको नेकी की तरफ गामजन रखे, चलाए रखे। तो मैं चाहता था कि इसी पर अपनी बात ख़त्म करते हुए आप सब से एक बात की गुजारिश करूं कि
کہ غفلت اتنی بری بلا ہے کہ اس سے باہر آنے کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ سے زیادہ دل لگانے کی ضرورت ہے۔ قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعائیں کریں، اور زندگی میں جو پریشانیاں ہوتی ہیں دعاؤں سے حل ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دعائیں سکھائیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ آپ دعا کریں، جتنا دعا کر سکتے ہیں اللہ سے دعا کریں، درود شریف پڑھیں، بار بار درود شریف پڑھیں، ایسے ایسے معجزے، ایسے ایسے کرامات اپنی زندگی، ایسے ایسے معجزے نہیں، معجزے تو انبیاء کو دیے جاتے ہیں، ایسے ایسے کرامات اپنی زندگی میں دیکھیں گے کہ آپ پریشان ہو جائیں۔ دعا کی کیا برکتیں ہوتی ہیں، ہمارے سارے پرابلم، ساری پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ بہت اچھا موقع ہے، رمضان کی یہ خیر اور برکتوں والی راتیں ہیں، تو میں سارے بھائیوں سے کہوں گا کہ جو ٹائم ہمارا بچا ہے اس میں آپ زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور اللہ تعالیٰ سے اس بات کی بھی دعا کریں کہ یا اللہ، ہمارے دلوں پر جو زنگ لگ چکا ہے، ہمارے دلوں پر جو غفلت کے تالے پڑ چکے ہیں، یا اللہ اس کو دور کر دے۔ ہمارے دلوں میں جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی، اللہم اجعل فی قلبی نورا، یا اللہ میرے دل میں نور پیدا کرنا، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی بصری نورا، یا اللہ میرے نگاہوں میں نور پیدا کر دے، وفی سمعی نورا، یا اللہ میرے کانوں میں نور پیدا کر دے، وعن یمینی نورا وعن شمالی نورا، یا اللہ میرے سیدھے طرف، میرے بائیں طرف۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، اللہم آتی نفسی تقواہا، یا اللہ میرے نفس کو متقی بنا دے۔ دیکھا آپ نے کیسی کیسی دعائیں میرے نبی نے سکھلائیں، اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا، یا اللہ میرے نفس کو پاک کر دے، میرا نفس گندا ہو چکا ہے، میرے نفس کو پاک کر دے، وانت خیر من زکاہا، اس لیے کہ نفس کو پاک تو ہی کر سکتا ہے، کوئی نہیں کر سکتا۔ نفس کو پاک کرنے کے لیے لوگ کیسے کیسے جتن کرتے ہیں، الٹا رکھتے ہیں، ایک پاؤں پہ کھڑتے ہیں کہ وہ بڑے آدمی بن جائے، لیکن نہیں، اللہ کے ہاتھ میں ہے نفس کو پاک کرنا۔ اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا وانت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا، یا اللہ نفس کا ولی تو ہے، دوست تو ہے، اور نفس کو پیدا تو نے کیا ہے، یا اللہ ہم سب کے نفوس کو پاک کر، ہمارے دلوں سے کدورتوں کو، بغض و حسد کو دور کر۔ یہ دعائیں ہیں، لیکن میں آپ تمام حضرات سے کہتا ہوں کہ اس بات کا خیال رکھیں، ہم گڑ گڑا کر اللہ کے بارگاہ میں دعا ضرور کرتے ہیں، لیکن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک ایسا آدمی پریشان ہے، ہاں پراگندہ بال ہے، کپڑے ایسے ہیں، اللہ کے سامنے دعا کر رہا ہے، یا یا یا، اللہ کے نبی صاحب فرماتے ہیں اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے، مطعمہ حرام، جو کھاتا ہے وہ حرام کا ہے، حرام کھاتا ہے، اور اللہ سے کہہ رہا ہے یا میری دعا قبول فرما۔ وملبسہ حرام، پہنا حرام کا ہے، ومشربہ حرام فأنا یستجاب لہ، اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ ہم گھنٹوں دعا کریں لیکن عقل حلال نہ ہو، ہمارا نوالہ حلال نہ ہو، کسی کا حق ہم نے مارا ہے، ماں باپ کو ہم نے ناراض کیا ہوا ہے، ماں باپ ہم سے ناراض ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ دنیا ہم کو مل جائے، نہیں ملی، پہلے ان کو منوا لو، ماں باپ کو منوا لو، کسی کا حق چھینا ہے تو اسے واپس کر دو۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کیا کیا تمہاری زندگی میں عجوبے بتلاتے ہیں، اللہ کا کرم کیسے آتا ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ کھول دیتا ہے، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ ایسے راستوں سے اسے رزق دیتا ہے وہ سوچتا بھی نہیں، یہاں سے مجھے ملے گا، وہاں سے ملے گا، اللہ خزانے آپ کے لیے کھول دیتے ہیں۔ لیکن شرط ہے عقل حلال، عقل حلال، جیسے اللہ تعالیٰ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تھے، اللہم اغنی بفضلک عن من سواک، یا اللہ حلال روزی ہمیں عطا فرما، حرام روزی سے بچا، یا اللہ تیرے علاوہ کسی کا محتاج ہم کو نہیں کرا۔
तो दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, ये बहुत बहुत मुबारक वक्त है, इसमें आप अल्लाह ताला से दुआ करें। अगर कोई कमी बेशी रह गई है, आपको याद आता है कि कहीं किसी दिमाग के निहा खाने में आपको याद पड़ता है कि किसी पर आपने जुल्म किया है, लेकिन हमारा मामला कैसा है मन, हमें क्या करते हैं, दुनिया में नेक अगर कोई है तो मैं बाकी समलोगा वाला जन्नत कार मेरे वास्ते बनी, जहन्नम में दूसरे जाएंगे, ऐसा सोचे तो मुश्किल है। अगर आप और हम ऐसा सोचते हैं तो मुश्किल है। मैं ये सोचूं, या अल्लाह मैंने बहुत सारे गुनाह किए हैं लेकिन मुझे याद है, या अल्लाह मेरी गलतियों को माफ़ करो, मेरे खताओं को माफ़ करो। आप थोड़ा सोचिए कि कहीं किस किस पर आपने जुल्म नहीं किया है, किसी का पैसा तो आपने नहीं लिया, अपनी बातों से किसी का दिल नहीं दुखाया है। अगर ऐसा है तो आज की रात अल्लाह से माफ़ी चाहिए, या अल्लाह मैंने किसी को दुखाया है दिल तो मुझे माफ़ करना, या अल्लाह मैंने किसी से कोई चीज़ ले ली है। यहाँ तक उलमा कहते हैं किसी आदमी के ताल्लुक से आपने गलत बात कही, अब आप उसके सामने जाकर कहने से शर्माते हैं कि मैंने तुम्हारे ताल्लुक, तो जिन जिन लोगों के सामने ये बात की उन लोगों के सामने जाकर उसकी तारीफ की, ताकि अल्लाह ताला ये गुनाह आपका माफ़ करे। तो दोस्तों अज़ीज़ों, बातें बहुत हैं जो हम कह सकते हैं, आप सुन भी सकते हैं, अल्लाह ने आपको जोश और शौक़ दिया है, लेकिन हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद पढ़ें, नवाफिल पढ़ें। अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे, जिस तरह अल्लाह ने मुझे और आपको यहाँ जमा किया है, अल्लाह ताला कल अर्श में अपने कल हशर में अल्लाह ताला अपने अर्श के साए के नीचे अल्लाह ताला हम सबको जमा फरमाएँ। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत कुबरा नसीब फरमाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब के लिए सिफारिश करें, कहें या अल्लाह ये मेरा उम्मती था जो तेरा दर सुनता था, तेरे मस्जिदों को आबाद करता था, तेरा नाम करता, कलाम पाक पढ़ता था, या अल्लाह इस उम्मत को जन्नत में डाल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत कुबरा हम सबको नसीब हो। कभी मैं सोचता हूँ कि हम जब हशर में जाएंगे तो हशर में एक तरफ वो सुमैया बिन खैयाब रज़ी अल्लाहु अन्हा होंगी, जो इस्लाम की सबसे पहली शहीदा थी, और उधर हमजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु भी होंगे, कटे जिगर के साथ, कटे कान और नाक के साथ अल्लाह ताला के पास होंगे, खब्बाब बिन अरद भी होंगे, खुबैब भी होंगे, और ये सारे के सारे लोग होंगे जो अपने कटे हाथ, कटे पैर, खून जिनसे जा रहा होगा, मुश्क और अंबर की खुशबू हाथ से आ रही होगी, अल्लाह ताला के पास आएंगे, कहेंगे कि अल्लाह ये दीन है, इतनी कुर्बानियाँ देकर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ मौजूद होंगे, मेरे नबी ने अपनी पेशानी जख्मी कर ली थी ना, हाँ दांत शहीद हो गए थे, मेरे नबी भी वहाँ मौजूद होंगे, क्योंकि अल्लाह हमने इतनी कुर्बानियाँ देकर ये दीन इन लोगों तक पहुँचाया था। इन लोगों ने क्या कुर्बानियाँ दी, कितना इस दीन पर अमल किया, जो इतनी कुर्बानियाँ, कितने सहाबा ने अपने बच्चों को यतीम कर लिया, कितने औरतें बेवा हो गई और कितने सहाबा शहीद हो गए, इस दीन को आप तक पहुँचाने के लिए कितनी जानें फांसियों पर लटक गई और कितने लोग जेलों में मर गए इस दीन को आप तक पहुँचाने के लिए। इस दीन की कदर हमने क्या की, वमा कदरुल्लाह हक़ क़द्रे, और अल्लाह ताला की कदर हमने अदा की। तो कल हशर में इन सारों को मुँह दिखाना है, दीन खेल मजाक नहीं। आप ऐसे बड़े दीन के मुत्तबईन हैं, ऐसे बड़े दीन के उम्मती हैं, इस दीन की कदर व कीमत को समझें। कल आप हशर में आएंगे, जाएंगे कि अल्लाह मैंने अच्छी ज़िंदगी की, व्यापार करा, उसके बाद मर गया, आया हूँ जन्नत देने, कैसे देंगे? अरे भाई, आपके पास कोई अल्लाह ताला के लिए दीन के लिए कोई कुर्बानियाँ हैं? ये देखो मेरे सहाबा इकराम, उनकी कुर्बानियाँ हैं, उनकी ये सारी कुर्बानियाँ हैं, उनकी औलाद है, उनकी ये बीवियाँ हैं जो बच्चे यतीम हुए हैं। तो दीन सलातुल्लाह वालिया, अल्लाह ताला के पास जो जन्नत है वो बड़ी कीमती चीज़ है, उसे मुफ्त में आप हासिल करना चाहें, मैं हासिल करना चाहूँगा तो दीन ऐसे, जन्नत ऐसे नहीं मिलेगी।
उसके लिए कोशिश और मेहनत करनी पड़ेगी। अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे, अल्लाह ताला हमारे बाजुओं में इतनी ताकत दे, हौसला दे कि हम अल्लाह के दीन को मजबूत करें और ज़िंदगी के आखिरी सांस तक हम सच्चे मुसलमान बनकर ज़िंदगी गुजारें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मुझे और आपको उसकी तौफीक दे। इन्नल्लाह वमलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته।